हेलो फ्रेंड्स, तो हम लोग आज मंगाए हैं कुछ पार्सल। तो देखिए क्या मैंने मंगाया, फ्लिपकार्ट से मंगाया गाइस। देखिए मैंने मंगाया एक स्मार्ट वॉच, वो भी फायर बोल्ट का। देखिए कैसा फर्स्ट रिव्यू फायर बोल्ट के लिए। देखिए गाइस, तो देखिए ये फायर बोल्ट का निंजा प्रो मैक्स है। तो देखते हैं इसका रिव्यू कैसा रहता है। मैं इसके बारे में थोड़ा सा बता दूँ। फायर बोल्ट का निंजा प्रो मैक्स, इसका देख सकते हैं 16 है, फुल टच डिस्प्ले है गाइस। रेजोल्यूशन आप देख सकते हैं कितना, 8 डे बैटरी लाइफ है इसकी, और IP67 वाटर प्रूफ है। और इधर देखिए कैमरा रिमोट है, उसका मल्टी फेस है, वॉच फेस है गाइस, स्लीपिंग मॉनिटरिंग है, म्यूजिक कंट्रोलर है, मेजरमेंट रिमाइंडर है, वेदर अपडेट्स, स्मार्ट नोटिफिकेशन, 1.6 फुल टच डिस्प्ले है गाइस। और आप देख सकते हैं, और आप देख लीजिए। और गाइस इसमें 27 स्पोर्ट्स मोड हम लोग को मिलता है, 9.5 मिनिमम थिन लाइट वेट का है। और बाकी सब देख सकते हैं, हार्ट रेट ट्रैकिंग भी है इसमें गाइस। तो देखिए हमारा ये कैसा है। तो गाइस सबसे पहले में हम लोग को कुछ मिलते हैं यूजर मैनुअल, जो कि इसका हम लोग का कोई काम नहीं है। फाइनली हमारा वॉच। गाइस तो देखिए, तो फाइनली इसका ओपनिंग करते हैं। देख सकते हैं चमचमाता निंजा स्मार्ट वॉच गाइस। देखिए कुछ ऐसा है। इसकी बेल्ट भी अच्छा है, सॉफ्ट है गाइस, देख सकते हैं। मैंने ग्रीन कलर में मंगाया, मुझे अच्छा लगा इसे। देख सकते हैं, इसको रखते हैं साइड में और देखते हैं डब्बे में है क्या। गाइस इसका ये चार्जर देख सकते हैं, 2 पिन वाला मैग्नेटिक वायरलेस चार्जर है। उसके बाद हमें मिलते हैं कुछ कार्ड्स। तो गाइस देख सकते हैं ये निकल नहीं रहा। हाँ, गाना का सब्सक्रिप्शन है गाइस 3 मंथ्स का म्यूजिक का। उसके बाद हमारा मेंबरशिप है बोल्ट प्ले ऐप का। उसके बाद ये वारंटी की कार्ड है गाइस, इसको मुझे कुछ अप्लाई करना पड़ेगा, देखते हैं। और ये फ्री माई बुक शो का एक वॉचर है सरप्राइज। तो गाइस कुछ ऐसा ही हमारा गाड़ी है। तो देखते हैं इसके अंदर का फीचर भी आपको दिखाई देते हैं। इसे करते हैं ऑन, ये फायर बोल्ट। तो मैंने इसे पहले से अनबॉक्स करके रखा था गाइस। तो देखिए ये स्टेप्स है, स्लीपिंग मोड, हार्ट रेट। सबसे मज़ेदार चीज़ ये देखिए, बिल्कुल iOS की तरह आप हमारा ब्राइटनेस ये सब बढ़ा सकते हैं, घटा सकते हैं। इसमें टॉर्च का फैसिलिटी गाइस स्मार्ट वॉच में देखिए, ये बस। और कुछ तो इसमें है नहीं गाइस, देख लीजिए और देखो बस कुछ ऐसा। ये देखिए इसके अंदर का फीचर भी आपको दिखाई देते हैं। इसे करते हैं ऑन, ये फायर बोल्ट। तो मैंने इसे पहले से अनबॉक्स करके रखा था गाइस। तो देखिए ये स्टेप्स है, स्लीपिंग मोड, हार्ट रेट। सबसे मज़ेदार चीज़ ये देखिए, बिल्कुल iOS की तरह आप हमारा ब्राइटनेस ये सब बढ़ा सकते हैं, घटा सकते हैं। इसमें टॉर्च का फैसिलिटी गाइस स्मार्ट वॉच में देखिए, ये बस। और कुछ तो इसमें है नहीं गाइस, देख लीजिए और देखो बस कुछ ऐसा। ये देखिए गाइस, तो आप कमेंट करके बताइए ये प्रोडक्ट आपको कैसा लगा। मुझे तो ठीक ही लगा, और इसका मैं यूज़ करके आपको रिव्यू दे दूँगा। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक और कमेंट जरूर करें।